Next one, details about scanf functions. Now current case is formate specifiers versus scanf functions. In previous cases, as we discussing like a character function and string function, previous functions ke through at a time ya to character read karna possible hai ya fir only string read karana possible hai. Means previous case mein jitne bhi functions use kiye the sabhi functions ke liye input ka type already predefined tha, lekin scanf ke cases mein baat karein scanf functions ke through kisi bhi types ke value read karna possible hai, any types of values like strings. Using scanf function we can read string types of contents, integers, single characters, decimal numbers means floating point numbers like that and so on. Means this type scanf functions ka use karke kisi bhi type ka function read karna possible hoga. Lekin scanf function bhi data kis place read karega, it will also read se input characters or input values from standard input buffer stdin. As we know scanf के standard stdin के case में जब भी आप कोई भी input read कर दो, input read किससे होगा? From a keyboard. Suppose we are entering some information as 10, after that some enter key. इस case में totally 3 characters store हुए हैं, ASCII value of 1, ASCII value of 0 and ASCII value of new line characters less than. These characters are stored inside buffer initially. Then how to identify means scanf functions किस conventions के basis पर इस value को required format में convert करेगा. Means scanf को कैसे पता चलेगा? 1 और 0 की बात करें, 1 and 0 strings में भी represent करना possible है. 1 and 0 1 के case में only as a character भी consider करना possible है, as a first character. Same as 10 integers भी consider करना possible, 10 float या double भी consider करना possible है, 1 और 0 को binary number भी consider करना possible, क्योंकि binary के case में possible digits क्या होते हैं only 1 and 0, same as 10 octal number भी हो सकता है, 10 hexadecimal number भी possible है, means इस type से 10 को different formats में convert करना possible है. ठीक है, scanf को कैसे पता चलेगा? After reading this inputs from standard input buffer stdin, means this value will be converted in which format or this value will require which formats. Means this case when jab bhi value conversion kiske basis par hoga? Based on format specifiers. Agar input variables ke respect mein format specifier supply kiya gaya something %s, %s ke case mein value buffer se read hone ka, buffer ke case mein fixed hai, buffer ke andar data kis form mein hai? In the form of group of characters, buffer may have more than one characters. लेकिन ये data characters के form में read होगा. Characters के form में read होने के just बाद ये data convert किस form हो रहा है? In the form of strings. इस buffer के अंदर data किस form में available? In the form of characters, group of characters. अगर percent s use किया है, if scanf having some format specifier as percent s. परसेंट एस के केस में डेटा रीड बफर से रीड होने के जस्ट बाद डेटा किस प्लेस रीड हुआ? फ्रॉम स्टैंडर्ड इनपुट बफर एसटीडीएन. लेकिन एक कन्वर्ट किस फॉर्म हुआ? अकॉर्डिंगली फॉर्मेट स्पेसिफायर्स. मींस अगर परसेंटेज क्या था देख सेम वैल्यू कन्वर्ट किस फॉर्म हो जाए? इन द फॉर्म ऑफ स्ट्रिंग. मींस सेम वैल्यूज कंसीडर्ड होंगे एज अ स्ट्रिंग्स. और सेम केस में फॉर्मेट स्पेसिफायर यूज किया गया समथिंग परसेंट सी. परसेंट सी के केस में स्कैनर फंक्शन क्या रीड करेगा? फ्रॉम स्टैंडर्ड इनपुट बफर ओनली सिंगल कैरेक्टर्स 1 प्लस 1 कंसीडर होगा इंटरनली एज अ कैरेक्टर्स. सेम एज अगर इस केस में परसेंट यूज किया है देन कंसीडर होगा डेसिमल इंटीजर्स. इंटीजर्स की बात करना है सी लैंग्वेज के अंदर इंटीजर्स को रिप्रेजेंट करने के 3 फॉर्मेट्स हैं, ऑक्टल, डेसिमल नंबर एंड हेक्साडेसिमल नंबर्स. तो करंटली वैल्यू किस फॉर्मेट में एंटर किया गया है, इसका टाइप भी किसके बेसिस पर आइडेंटिफाई होगा? बेस्ड ऑन फॉर्मेट स्पेसिफायर. सपोज दैट अगर 10 बाइनरी फॉर्म में होता है देन 10 बाइनरी फॉर्म में जनरली सी के अंदर रीड करना पॉसिबल नहीं, स्टिल वी आर कंसीडरिंग. और 10 देन इसका इक्विवेलेंट डेसिमल क्या है? 2. अगर 10 ऑक्टल फॉर्मेट में है देन इसका इक्विवेलेंट वैल्यू क्या है? 12. डेसिमल मींस 10, हेक्साडेसिमल मींस 16. हेक्साडेसिमल इसका इक्विवेलेंट वैल्यू, डेसिमल वैल्यूज क्या होंगे? लाइक दैट. मींस ए कन्वर्जन किसके बेसिस पर होगा? बेस्ड ऑन फॉर्मेट स्पेसिफायर.
सेम है जगह परसेंट अभी उसके देन इनपुट कंसीडर हुआ है जगह डेसिमल नंबर्स लाइक दैट स्टार्स विद डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मेट स्पेसिफायर्स की बेसिस पर वैल्यूज डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मेट्स में कंसीडर करना पॉसिबल लाइक दैट देन व्हाट इज मीन बाय फॉर्मेट स्पेसिफायर्स फॉर्मेट स्पेसिफायर इज नथिंग बट इट इज एन एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग एनी वेरिएबल्स इस स्कैनएफ के केस में ऑलवेज पास क्या करेंगे एड्रेस ऑफ वेरिएबल्स मीन्स जस्ट प्लेस पर मेमोरी के अंदर वेरिएबल एक्स क्रिएट हुआ होगा इसका कोई मेमोरी एड्रेस होगा समथिंग मे बी 100 और 200 लाइक दैट फाइनली इनपुट पर से डेटा फर्स्ट टाइम रीड किस फॉर्म हो रहा है इनिशियली कैरेक्टर्स या डेटा अवेलेबल किस फॉर्म है कैरेक्टर्स के फॉर्म में देन फॉर्मेट स्पेसिफायर्स के अकॉर्डिंग सॉरी अगर इस केस में मुझे एक्स का टाइप क्या है इस केस में इंटीजर तो इंटीजर के अकॉर्डिंग फॉर्मेट स्पेसिफायर क्या यूज कर सकते हैं परसेंट डी के अकॉर्डिंग सेम वैल्यू जो कैरेक्टर्स कंसिडर होंगे जो डेसिमल इंटीजर्स देन इसका कन्वर्जन किस में जाएगा कैरेक्टर्स टू इंटीजर्स आफ्टर कन्वर्जन दिस वैल्यू विल बी स्टोर्ड इनसाइड लोकेशन ऑफ एक्स मीन्स इनसाइड दैट प्लेस मीन्स बफर के अंदर डेटा किस फॉर्म में कैरेक्टर्स के फॉर्म में लेकिन रियल फॉर्मेट में डेटा एक्स के पास किस फॉर्म में 10 मीन्स 10 फिजिकली में 10 सो करा रियल में एक्स के अंदर भी डेटा किस फॉर्म में स्टोर इन टू बाइनरी रिप्रेजेंटेशन मीन्स लाइक दैट और इट्स बाइनरी नंबर 1010 रिमेनिंग टाइम्स आर 0 लाइक दैट दिस इज द फाइनल रिप्रेजेंटेशन ऑफ एक्स देन प्रीवियस केस में प्रीवियस वीडियोज मैंने डिस्कस किया था स्कैनएफ फंक्शन के थ्रू डेटा रीड कब तक वो मल्टीपल इनपुट सेपरेट किस से हो रहे थे इस केस में बाय यूजिंग स्पेस और बाय यूजिंग न्यू लाइन कैरेक्टर्स बट सपोज दैट अगर स्कैनएफ के केस में इनवैलिड कैरेक्टर फाउंड हो रहा है इनसाइड बफर देन इट विल स्टॉप्स इट्स वर्किंग देन व्हाट इज द केसेस इन विच केस स्कैनएफ विल स्टॉप्स इट्स वर्किंग सपोज दैट इफ वी आर सप्लाइंग फॉर्मेट स्पेसिफाई परसेंट सी परसेंट सी के केस में स्कैनएफ के थ्रू बफर से ओनली सिंगल कैरेक्टर रीड करना पॉसिबल है सिंगल कैरेक्टर ऑफ एनी टाइप देयर इज नो रेस्ट्रिक्शन फॉर दिस कैरेक्टर परसेंट सी के केस में किसी भी टाइप का कैरेक्टर रीड करना पॉसिबल एनी टाइप देयर इज नो रेस्ट्रिक्शन सेम एज परसेंट एस के केस में भी स्कैनएफ फंक्शन के थ्रू ग्रुप ऑफ कैरेक्टर्स और मल्टीपल कैरेक्टर्स रीड करना पॉसिबल है ऑल्सो एनी टाइप्स मीन्स देयर इज नो रेस्ट्रिक्शन फॉर परसेंट सी एंड परसेंट एस परसेंट सी और परसेंट एस के केस में आप किसी भी टाइप का कैरेक्टर प्रेस करोगे सारे के सारे कैरेक्टर्स कंसिडर होंगे एज अ वैलिड कैरेक्टर्स बट इन केस ऑफ परसेंट डी मीन्स डेसीमल इंटीजर नंबर तो डेसीमल इंटीजर नंबर के अकॉर्डिंग वैलिड कैरेक्टर्स होंगे 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 एंड सम सिंबल्स प्लस एंड माइनस परसेंट डी के केसेस में अगर बफर के अंदर इन गिवन कैरेक्टर्स में से कोई भी सिंबल फाउंड हो देन ऑल सिंबल्स कंसीडर होंगे जो वैलिड इनपुट्स अदरवाइज इनवैलिड कैरेक्टर्स अगर इसके अलावा परसेंट डी के केस में इसके अलावा कोई भी सिंबल फाउंड होता देन स्कैनएफ फंक्शन इसका वर्किंग ऑटोमेटिकली स्विच ऑफ करेगा नेक्स्ट वन परसेंट ओ स्टैंड्स फॉर ऑक्टल डेसिमल नंबर ऑक्टल इंटीजर के केस में वैलिड डिजिट्स क्या होंगे सिंपली 0 to 7, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 एंड प्लस माइनस इसके अलावा कोई भी सिंबल एंटर होता देन अगेन परसेंट ओ के अकॉर्डिंग सिंबल कैसा हुआ इलीगल कैरेक्टर और इनवैलिड कैरेक्टर्स मीन्स परसेंट ओ के केस में अगर बफर के अंदर कैरेक्टर 8 फाउंड होता है 9 फाउंड होता है इसको कंसिडर किया जाएगा एज अ इनवैलिड सिंबल्स रिगार्डिंग परसेंट टू सेम एज परसेंट एक्स मे बी स्मॉल और मे बी अपर केस इन दैट केस मीन्स परसेंट एक्स मीन्स हेक्साडेसिमल के केस में वैलिड इनपुट्स होंगे 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 एज वेल एज अल्फाबेट्स ए बी सी डी ई एफ एंड सिंबल प्लस एंड माइनस दीज आर वैलिड सिंबल्स फॉर हेक्साडेसिमल रिप्रेजेंटेशन नेक्स्ट वन परसेंट आई स्टैंड्स फॉर इंटीजर मीन्स सभी केसेस में यूज मीन्स सारे के सारे फॉर्मेट स्पेस पर यूज करें ओनली फॉर रीडिंग
इंटीजर नंबर इन डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मेट्स। परसेंट आई के केस में इनपुट नंबर किसी भी नंबर सिस्टम में रीड करना पॉसिबल। अगर आपने नंबर जीरो से स्टार्ट किया, इफ एनी नंबर बिगिंस फ्रॉम जीरो देन इट विल कंसीडर्ड एज ऑक्टल। सेम एज एनी नंबर स्टार्ट विद जीरो एक्स देन इट विल कंसीडर्ड बाई दिस फॉर्मेट स्पेसिफायर एज हेक्साडेसिमल। सेम एज रेमेनिंग सीवी केस में बाई डिफॉल्ट कंसीडर क्या हुआ, डेसिमल नंबर सिस्टम। वैलिड वैलिड इनपुट्स फॉर परसेंट एक्स ऑल हेक्साडेसिमल डिजिट्स 0 टू 9 एंड ए टू एफ। ए टू एफ मे बी स्मॉल मे बी अपर। ए टू एफ कॉमन नहीं आएगा इस केस में, अपर केस और मे बी स्मॉल केस। इसके अलावा अदर पॉसिबल केस क्या होंगे, प्लस माइनस एंड ऑल्सो एक्स। एक्स इज अ पार्ट ऑफ फॉर्मेट स्पेसिफायर फॉर्मेट्स। एक्स मे बी अपर केस मे बी लोअर केस। नेक्स्ट वन अदर पॉसिबल केस क्या होंगे इसके अलावा, परसेंट ई लाइक दैट परसेंट एफ। परसेंट एफ के केस में वैलिड केस होंगे 0 टू 9 डिजिट्स एंड डेसिमल पॉइंट प्लस एंड माइनस। परसेंट ई, परसेंट ई हर ई मे बी अपर और मे बी लोअर। परसेंट ई के केस में वैलिड कैरेक्टर्स होंगे 0 टू 9 डेसिमल पॉइंट ई और मे बी स्मॉल ई अगेन प्लस और माइनस सिंबल। दीज आर कैरेक्टर्स वैलिड कैरेक्टर्स फॉर रीडिंग डेसिमल इनपुट फॉर डेसिमल नंबर्स। परसेंट जी के केस में बात करें तो परसेंट जी के केस में डेटा एक्सपोनेंट रिप्रेजेंटेशन में रीड करना पॉसिबल, डेसिमल रिप्रेजेंटेशन में रीड करना पॉसिबल। इसलिए इसके लिए वैलिड इनपुट्स क्या होंगे, 0 टू 9 डिजिट्स डेसिमल पॉइंट कैपिटल ई स्मॉल ई प्लस माइनस ऑल। क्लियर। नाउ इन नेक्स्ट वीडियो वी आर डिस्कसिंग वन बाय वन डिफरेंट डिफरेंट फ्लेवर्स ऑफ स्कैनर फंक्शन एंड एग्जाम्पल्स ऑफ स्कैनर फंक्शंस।